हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है एके और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे बीवी की वाइन्स की साउंड इफ़ेक्ट कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आप भुवन बम को तो जानते ही होंगे। यूट्यूब की दुनिया पे उनका बहुत नाम चलता है। भुवन बम जिनकी वीडियोस है बीवी की वाइन्स के नाम से बहुत सारी वीडियोस है। आप में से कुछ लोग उनको जानते होंगे, कुछ नहीं जानते होंगे। तो फ्रेंड्स, मैं शुरू करता हूँ। सबसे पहले आपको जाना है अपने गूगल प्ले स्टोर में। यहाँ पे आपको सर्च बार में सर्च करना है बीवी की वाइन्स साउंड बोर्ड। तो फ्रेंड्स, अब मैं इसे सर्च करता हूँ तो आपके सामने फर्स्ट नंबर पे जो ऐप आएगा आपको उसे इंस्टॉल कर लेना है। मैंने इसे पहले से इंस्टॉल कर रखा है तो मैं इंस्टॉल नहीं करूँगा, लेकिन आप लोग इसे इंस्टॉल कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, मैं इसे अब ओपन करता हूँ। तो इसमें आप देख चुके हैं सारे कैरेक्टर्स आ चुके हैं। भुवन, बेंचो, समीर, भोला, बबलू और भी हैं, मिस्टर होला वगैरह वगैरह। तो मैं आपको इनमें से एक का, मुझे समीर के साउंड्स अच्छे लगते तो मैं इसके सुना देता हूँ। आज ही अपनी इटालियन फ्रेंड्स को डिनर पे इनवाइट करता हूँ। वाह, वो तो ऐसा, पर कुत्ता अपना गू खा सकता है और तू वो कुत्ता है जो बड़े फॉक्स खाता है। तो फ्रेंड्स, आप देख चुके हैं इसमें सारे साउंड इफेक्ट आपको मिल जाते हैं। He got it. I like it. I want Italian golf in my party. जब किस्मत में इसे ही आप लिखे हो अपनी- जोड़े, तो कहाँ से मिलेंगे पकोड़े? इसे आप अपनी वीडियो में भी लगा सकते हैं। कैसी आवाज, किंकी बाबा। Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Thank you मामा जी। You just got 5 round। उसी को अपलोड कर रहा हूँ। ये वर्जिन मोइतो से अब मोइतो हो गया। Whatever